हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं एक 3.5 चैनल आरसी हेलीकॉप्टर को। जैसे कि आप देख सकते हैं ये है वाइट कलर का हेलीकॉप्टर। और दोस्तों ये जो हेलीकॉप्टर है ये मैंने अमेज़ॉन से 800 रुपये में परचेज़ किया है। बाकी दोस्तों अभी आप इसके बॉक्स को अच्छी तरह से देख ही सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों आप देख ही सकते हैं यहाँ पर इसके रिमोट के फंक्शन के बारे में बताया गया है। और बाकी दोस्तों मैं आपको इस बॉक्स को चारों तरफ से एक बार दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं इधर भी इसमें कुछ नहीं दिखाया गया है। और बाकी पीछे की साइड से मैं आपको इस बॉक्स को एक बार दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो इसका एक्चुअल प्राइस छापा गया है जो कि 2499 रुपये शो किया गया है, लेकिन ये आपको 800 रुपये में मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों अभी हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या मिलता है। उसके बाद दोस्तों ग्राउंड में जाकर के इसकी फ्लाइंग टेस्टिंग करेंगे और देखेंगे कि ये कैसा फ्लाई करता है। तो चलिए दोस्तों अभी हम सभी चीज़ों को बॉक्स से बाहर निकाल लेते हैं। तो देख सकते हैं सभी चीज़ें बॉक्स से बाहर आ गई हैं। और चलिए इस बॉक्स से भी हम अपने हेलीकॉप्टर को बाहर निकाल लेते हैं। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको इसे अनलॉक करके निकाल लेना है। तो जैसे कि दोस्तों आप देख ही सकते हैं इसकी लुकिंग तो बहुत ही बढ़िया है, जैसे कि आप इसे चारों तरफ से देख ही सकते हैं। तो चलिए एक बार मैं आपको इसे नीचे से दिखा देता हूँ, जहाँ की इसका ऑन ऑफ का बटन, चार्जिंग पोर्ट और एक एलईडी लाइट लगी हुई है और एक इंफ्रारेड सेंसर है। तो चलिए मैं आपको इसमें एक बार चार्जर लगा के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों ये एक यूएसबी चार्जर हमें मिलता है। तो इस चार्जर को देखिए आपको कुछ इस तरह से, जैसे कि मैं लगा रहा हूँ, आपको कुछ इस तरह से यहाँ पर लगा देना है। तो देख सकते हैं हमारा चार्जर इसमें लग चुका है। और अब किसी भी यूएसबी चार्जर की मदद से हमें इस हेलीकॉप्टर को चार्ज कर लेना है। और हेलीकॉप्टर फुल चार्ज होने के बाद आपको चार्जर को उसमें से हटा लेना है। तो दोस्तों अब हेलीकॉप्टर की क्वालिटी तो देख ही सकते हैं कि कितनी फ्लेक्सिबल है। ये हेलीकॉप्टर नॉन टॉक्सिक मटेरियल से बना हुआ है, जो कि टूटने वाला मटेरियल नहीं होता है। ये एकदम फ्लेक्सिबल मटेरियल होता है। तो चलिए एक बार मैं आपको इसे ऑन करके दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं हमारा जो हेलीकॉप्टर है वो ऑन हो चुका है। तो चलिए दोस्तों अभी हम हेलीकॉप्टर को ऑफ कर लेते हैं और डाल लेते हैं बैटरी अपने रिमोट में। तो यहाँ पर देख सकते हैं बैक साइड में रिमोट की बैटरियाँ डलती हैं और यहाँ पे हमें 6 बैटरी का स्पेस मिलता है। तो ये जो बैटरी है ये आप नॉन चार्जेबल और चार्जेबल दोनों में से कोई भी बैटरी डाल सकते हैं, लेकिन रिमोट के साथ आपको कोई भी बैटरी नहीं मिलती है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हम इसमें नॉन चार्जेबल बैटरी डाल रहे हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं रिमोट में बैटरी डल चुकी हैं। तो चलिए अभी रिमोट को ऑन करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हमने रिमोट को ऑन कर लिया है और इसकी इंडिकेटर लाइट जल चुकी है। तो यहाँ पर दोस्तों हमें इसमें मिलते हैं, देखिए, लेफ़्ट रिम और राइट रिम और 2 जॉयस्टिक मिलती हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर मिलता है हमें एक एक्स्ट्रा चार्जर। हम हेलीकॉप्टर को रिमोट से भी चार्ज कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो ग्रीन वाली लाइट है वो जब आप रिमोट से हेलीकॉप्टर को चार्ज करेंगे तो वो तब वर्क करती है। और रेड वाली लाइट जो है वो रिमोट के ऑन होने पे इंडिकेट करती है कि रिमोट ऑन हो चुका है। बाकी दोस्तों इसमें 2 जॉयस्टिक हैं जो कि हेलीकॉप्टर को कंट्रोल करने के लिए यूज़ होती हैं। और ऊपर की साइड इसमें इंफ्रारेड सेंसर लगे हैं। तो चलिए अभी हम इसे नीचे रख लेते हैं और अपने हेलीकॉप्टर को ऑन कर लेते हैं। तो देख सकते हैं हेलीकॉप्टर ऑन हो चुका है। अब करते हैं अपने रिमोट को भी ऑन। तो रिमोट को ऑन करने के बाद आपको रिमोट की फर्स्ट वाली जॉयस्टिक को एक बार अप एंड डाउन करना है, जिससे आपके रिमोट की लाइट स्टेबल हो जाएगी। तो रिमोट हेलीकॉप्टर से कनेक्ट हो जाएगा। और फर्स्ट वाली जॉयस्टिक को जैसे ही आप धीरे धीरे ऊपर करेंगे तो हेलीकॉप्टर फ्लाई करने लगेगा। और दूसरी वाली जॉयस्टिक से लेफ्ट राइट आप कर सकते हैं हेलीकॉप्टर को। तो चलिए दोस्तों चलते हैं ग्राउंड में और करते हैं इस हेलीकॉप्टर की फ्लाइंग टेस्टिंग। तो दोस्तों देख ही सकते हैं हम ग्राउंड में आ चुके हैं और हमने हेलीकॉप्टर को फ्लाई करना स्टार्ट कर दिया है। तो आप देख सकते हैं ये हेलीकॉप्टर कितने अच्छे से फ्लाई कर पा रहा है। दोस्तों ये एक 2 चैनल आरसी हेलीकॉप्टर है। तो इसमें आपको बैकवर्ड एंड फॉरवर्ड के लिए रिमोट में ऑप्शन नहीं मिलता है। ये ऑटोमेटिक ही बैकवर्ड एंड फॉरवर्ड चलता है। जिधर इसका मुंह होगा ये उधर ही की साइड में बैकवर्ड एंड फॉरवर्ड चलना स्टार्ट कर देता है। लेकिन दोस्तों इस हेलीकॉप्टर को आप लेफ्ट राइट में घुमा सकते हैं। रिमोट की सेकेंड जॉयस्टिक हेलीकॉप्टर को लेफ्ट एंड राइट में रोटेट करने के काम आती है। तो अभी आप दोस्तों देख सकते हैं इसका फेस जिस साइड में रखूँगा ये उसी साइड में फॉरवर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी चार्जिंग के बारे में। तो दोस्तों ये जो हेलीकॉप्टर है ये 2 तरीके से चार्ज होता है। एक चार्जर हमें एक्स्ट्रा मिलता है और एक रिमोट में मिलता है। तो जो एक्स्ट्रा चार्जर है वो एक यूएसबी चार्जर है, उसे डायरेक्ट लगा के भी हम इसमें चार्ज कर सकते हैं, जिससे ये ओनली 15 से 20 मिनट में फुल चार्ज हो जाता है। और हम इसे रिमोट से भी चार्ज कर सकते हैं। तो रिमोट से भी ये इतने ही टाइम में चार्ज हो जाता है। और फुल चार्ज होने के बाद ये आपको 8 मिनट का फ्लाई टाइम देता है, जो कि दोस्तों काफ़ी अच्छा फ्लाई टाइम है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसकी रिमोट की रेंज की।
तो जैसे कि मैं आपको बता ही देता हूँ कि ये जो हेलीकॉप्टर है ये इंफ्रारेड सेंसर के साथ आता है। तो दोस्तों इसकी रेंज आपको ज़्यादा नहीं मिलती है, ये केवल आप 25 से 30 फीट के एरिया में ही उड़ा सकते हैं। उससे ज़्यादा दूर ले जाएंगे तो ये हेलीकॉप्टर गिर जाता है। तो अभी आप देख सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से ये फ्लाई कर पा रहा है, लेकिन अगर मैं इसे ज़्यादा दूर ले जाऊंगा तो ये नीचे गिर जाएगा। दोस्तों ये जो हेलीकॉप्टर हैं ये केवल इंडोर यूज़ के लिए होते हैं ओनली, लेकिन फिर भी मैंने इसकी फ़्लाइंग टेस्टिंग ग्राउंड में करा दी है। लेकिन दोस्तों आप लोग ऐसा बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि अगर आप इसे ग्राउंड में ले जाकर ये फ्लाई करेंगे तो ये आपसे खो सकता है। क्योंकि दोस्तों इन हेलीकॉप्टर्स की रेंज ज़्यादा नहीं होती है, जिसकी वजह से आप ग्राउंड में फ्लाई करेंगे तो आपकी अगर ये रेंज से बाहर हुआ तो ये ऑटोमेटिकली ही फ्लाई करता चला जाएगा, जिसकी वजह से ये आपसे खो सकता है। तो मैं तो यही कहूँगा दोस्तों आप इसे इंडोर में ही यूज़ करें। दोस्तों अगर आपको ये हेलीकॉप्टर अच्छा लगता है और इसकी फ्लाइंग अच्छी लगी हो तो अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, लिंक को फॉलो करके आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं तो आपसे यही कहूँगा कि आप परचेज़ करने से पहले इस पूरी वीडियो को एक बार सही से देख लीजिए।